देश की बात करें तो 25 बच्चों की मौत हुई है, क्या कहना चाहिए? बड़ी दुख की बात है। ये मैं राज्य सरकार को इससे जिम्मेदार मानता हूँ कि उन्होंने दवाइयों की जो टेस्टिंग होती है वो कभी करी थी और अभी भी पता नहीं कितनी दवाइयाँ हैं जिनकी टेस्टिंग नहीं हो रही है। तो मुआवजे को लेकर क्या कहना चाहिए? सब 4 लाख रुपए दे रही है सरकार। अब मैंने सीएम से बात करी है और मैं लगा हुआ था कि सीएम और सरकार मिलकर कुछ और करे और जो मुझे करना मैं करूँगा।